तुम में से जो भी 24 घंटे में सबसे ऊपरी हिस्से में पहुंचेगा उसे मिलेंगे $10,000। तो मैं जीत रही हूँ। रूल सिर्फ यही है कि टाइमर खत्म होने पर तुम एक प्लेन में नहीं हो सकते। केटलिन और मैट दोनों पहाड़ चढ़ रहे हैं, लेकिन स्वेन अभी तक अपनी जगह से हिला नहीं है। मैं अपना समय ले सकता हूँ, मेरे पास प्लान है। केटलिन तेजी से पहाड़ चढ़ रही मैं है रुक नहीं सकती, मुझे जीतना है। और मैट को देखकर लगता है कि वो कहीं पर कूद रहा है। इस प्लान में मुझे कोई नहीं हरा सकता। 5 मिनट बचे हैं। ओह, स्वेन अचानक से बहुत ऊपर चला गया। मामला टक्कर का है, लेकिन तुम प्लेन पर नहीं हो सकते। अगर आप भी ऐसे ही एक वीडियो में आना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें। 3, 2, 1। टाइमर खत्म होने पर केटलिन थी 12,930 फीट की ऊंचाई पर, लेकिन स्वेन था 13,600 फीट की ऊंचाई पर। स्वेन, तुम जीत गए।